पहली बारिश की यादों में लिपटी एक शायरी। वो पहली बारिश का नज़ारा कैसे भूल सकते हैं। वो बूंदें जो गिरी थी हमें भीगा कर हंसा कर, दिल को छू गई थी वो नन्ही बूंदें। जैसे कुदरत ने छेड़ी हो कोई मधुर धुनें। बादल के आंचल से गिरती वो बूंदें हर एक पल को नया बना देती हैं। उस पहली बारिश का एहसास ज़िंदगी में नई खुशियाँ ला देती हैं। भीगे मौसम का वो जादू दिल को सुकून और आँखों को नमी दे जाता है। वो पहली बारिश, वो पहली मुलाकात कैसे भुला सकते हैं।